Yes, very good afternoon to all. How are you all, my babies? All are fine. Yes, very good. Now, everyone, let's start from the date. Which date is today, Arav? Tell me which date is today. 2022. Very good. 17 February 2022. And the day is Thursday. Right? Now, everyone, join your hands. Close your eyes. Start Gayatri Mantra. Om Bhurgava Swaha Tat Savitri Varenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhyuna Prachodayat. Om Bhurgava Swaha Tat Savitri Varenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhyuna Prachodayat. Om Bhurgava Swaha Tat Savitri Varenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhyuna Prachodayat. Om Shanti Shanti Om. Say thanks to God. Thank you, God, for the world so sweet. Thank you, God, for the food we eat. Thank you, God, for the birds that fly. Thank you, God, for everything. You should say always thanks to God. Now rub your hands. Everyone, rub your hands. Touch your eyes, your face, your throat, and all over the world. Yes, very good. Now stand up. Stand up for the exercise. Victory. Yes, open hands. Okay. Let the rhythm take you all, right like you do the rodeo.
Yes, very good everyone. Now sit down and take a sip of water. Yes. And check out your maths notebook. Everyone, take out your maths notebook. Write the date 17 February 2022. Yes. So today we are going to revise small number. फिर इन दोनों मिलकर 22 Yes. So today we are going to revise big and small number. Now, Akash will tell. Akash, tell me 1 and 3. Which number is? Yes, Akash. बिग नंबर बताओ, 1 and 3 में बिग नंबर बताओ. 1, 3 में. हाँ, जो बाद में आता है वो होता है बिग नंबर. अब देखो कौन सा है. 1, 3, 1, 1, 2, 3. हाँ, तो कौन सा हुआ बिग नंबर. 3. यस, वेरी गुड आकाश. 3 इज बिग नंबर. नाउ नेक्स्ट टर्न इज फॉर आरव. आरव, 7 and 4, विच नंबर इज बिग. 7 and 4 में से बिग. 7. यस, वेरी गुड बॉय. नाउ नेक्स्ट प्रेम. प्रेम, 10 and 1, विच नंबर इज बिग. बड़ा है या 1? नहीं, बिग नंबर कौन है, 10 या 1? मैम को बोलो. यस, 10 इज बिग नंबर. नाउ नेक्स्ट टर्न दक्षित. दक्षित, 9 and 12, विच नंबर इज बिग. 12. वेरी गुड दक्षित. नाउ नेक्स्ट टर्न इज फॉर अध्ययन. अध्ययन, 15 and 5, विच नंबर इज बिग. अध्ययन, अनम्यूट योर डिवाइस. Okay, Seerat, you need to tell. 15 is bigger than. 15, bole. Yes. Now next turn, Seerat. Seerat, 9 and 10. Which number is big? देखो कौन सा बाद में कौन सा आता है. Big कौन सा है, नीचे कौन सा है. 9 या 10? बिग कौन सा है. 9 के 10 कौन सा आएगा. 1, 0, 10. बोलो मैम को. 1, 0, 10. यस. नाउ नेक्स्ट टर्न कविश. कविश, 14 and 4, विच नंबर इज बिग. Yes, 14 and 4. Which number is big, Kavish? Big and small solid. 44. Yeah, the big and small solid. Big one. Solid. 14 and 4. Yeah, the big and small. 4. And Anga paathu solid. 14 and 4. Yeah, the big and small. Big one. Yeah, solid faster. 44. 1 for 14 is big.
14. Yes. Now next turn, Vagmi. Vagmi. Yes, Vagmi. 9 and 6, which number is big? 9. Very good. Now next is small number. Okay. Next is small. Now next turn is for Bhuvi. Bhuvi, 3 and 8. Which number is small? 3. Very good. Now next turn, Devik. Devik, 9 and 2. Which number is small? Small number कौन सा है? 2. Very good. Now next turn is for Advika. Advika, unmute your device. Tell me 1 and 7. Which number is small? Seven. Small, small. Small बताना, 1 और 7 में से small number कौन सा है? 1. Very good. Vanika. Vanika, 2 or 9, 2 or 10. Which number is small? 10. Yeah. Which is small? 2 or 10. Advika, mute your device. 2. Very good. 2 is small. Now next, Chore Jyoti Thakur. 2 and 10. Which is small? 2. So crocodile will eat? 2. 10. And 3. Then crocodile eats big, not small. No. Yes, Chore, which number is small? 2 or 3? 12 or 3. On the. Choto konta bolo? 2. 12 or 3 er modhe. এটা 12 বা 3 এর মধ্যে ছোট কোনটা মুখে বলো 3 very good Shaurya now next turn is for Prem 16 and 6 which number is small 3 yes Prem मैम को बताओ ना बताओ हां अच्छा धीरे से बोलो हां बोलो मैम को बोलू कौन है स्मॉल नंबर बोलो सिक्स इज स्मॉल वेरी गुड नाउ एवरीवन क्विकली राइट इन अ नोटबुक 15 लिखो यहां 15 लिखो यहां देखो यहां देखो Yes, very. Let me check. Yes, very good, Varnika. Yes, Devi, good. मैम प्रेम लिखता ही नहीं है प्रेम व्हाई आर यू नॉट राइटिंग डू यू वर्क फास्ट मैम प्रेम को अपने पास बुला लो ये आपके साथ रह के पढ़ाई करेगा घर पे पढ़ाई भी नहीं करता मैम प्रेम फिर मैम आपके हाउस आ जाती है तो आप मैम के हाउस आ जाओ इवनिंग तक आपने सारा वर्क मैम को भेजना है व्हाट्सएप पर ओके Yes, good afternoon, everyone. Good afternoon to my dear babies. How are you? Yes, how are you all? I'm fine, ma'am. How are you, ma'am? I am fine. All are fine, yes? Fine, ma'am. Very good. Thank you, yes, ma'am. Good to hear that you all are fine and safe. Very good. Let's complete our math. बेटा मुझे कुछ काम था आई हैव सम वर्क टू डू इसलिए आई वाज ऑन लीव ठीक है हां
मैम आज अब तो इतना परेशान था, मुझे डेली बोलता था आप मैम से फोन करो, मैम क्यों नहीं आ रही। अब तो मैं आ गई ना आरव, ठीक है चलो लेट्स स्टार्ट विद आवर वर्क। क्लोज योर मैथ्स कॉपीज नाउ, प्लीज क्लोज योर मैथ्स नोटबुक एंड लिसन टू मैम, ठीक है। नाउ ऑल ऑफ यू नो दैट योर एग्जाम्स आर अप्रोचिंग, सबको पता है ना कि बात दैट आर एग्जाम्स आर कमिंग, सो वी आर डूइंग द रिविजन नाउ, ठीक है। अब आपको मैम इस मंथ में क्या करवाएंगी, रिविजन करवाएंगी, एंड द वर्क आई एम डूइंग इन द क्लास इज द सेम इन योर होमवर्क ऑल्सो, ठीक है। आपने वही सेम वर्क को रिवाइज करना है होमवर्क में, बट द वर्क विच विल बी डन इन द क्लास हैज टू बी रिवाइज डेली, डेली रिविजन होनी चाहिए उसकी, ओके। वेरी गुड आद्विका, गुड जॉब बेटा। चलो क्लोज योर मैथ्स कॉपीज नाउ, आई बिलीव एवरी वन इज कम्प्लीटेड, सो प्लीज क्लोज योर मैथ्स नोटबुक and take out your Hindi notebooks quickly and fast. Take out your Hindi notebooks quickly and fast. ठीक है, अब हमने एक मिनट भी अपना वेस्ट नहीं करना, जल्दी जल्दी से फास्ट फास्ट वर्क करना है, because we have already covered everything in the class. We are just doing the revision now. ठीक है, Hindi notebooks are ready. Write down the date. I am sharing the screen with you. ठीक है, quickly write down the date in your notebooks. What do you need to do? First, you need to listen to ma'am. आपको मैं एक वर्कशीट शो करूंगी, ठीक है, एंड यू हैव टू राइट द स्वर इन योर नोटबुक। आई नो दिस हैज बीन डन, बट स्टिल आई एम टेकिंग दिस टूडे, राइट। यू हैव टू लुक एट द पिक्चर एंड राइट डाउन द स्वर इन योर नोटबुक। मम्मा कुछ भी ड्रॉ नहीं करेंगी, बट आप स्वर लिखते जाओ क्विकली क्विकली एंड फास्ट, राइट। ओके, फर्स्ट टर्न इज फॉर आरव। आरव फर्स्ट पिक्चर बताओ बेटा कौन सी है, क्या स्वर लिखोगे, कौन सा स्वर लिखेंगे? मैम अन से अंगूर। अन से अंगूर, यस, अन से अंगूर, अन है, ठीक है, जिसके ऊपर बिंदी आती है, अन से अंगूर। राइट डाउन इन योर नोटबुक्स अन से अंगूर। आई वांट टू सी एवरीवन राइटिंग बेटा, आई कैन सी हु ऑल आर राइटिंग एंड हु ऑल आर नॉट, सो प्लीज राइट डाउन, सबने लिखना है अन से अंगूर, वेरी गुड। नेक्स्ट टर्न इज फॉर आद्विका। आद्विका नेक्स्ट पिक्चर बताओ बेटा किसकी है, क्या बनाया और कौन सा स्वर लिखोगे? बाद में लिखना ना, पहले बताना पड़ेगा, पहले बताना पड़ेगा। ओके ओके, आद्विका आप लिख लो बेटा, मैं आपके पास दोबारा आ जाऊंगी, ठीक है, आप लिख लो, बट डोंट क्राई, कोई बात नहीं मैम, लेट हर राइट फर्स्ट, नो प्रॉब्लम। चलो भूभी बता देगी मुझे, भूभी क्या बनाई है, नेक्स्ट पिक्चर कौन सी है? बड़े उसे ऊन, वेरी गुड, राइट डाउन बड़े उसे ऊन, वेरी गुड भूभी। चलो जल्दी लिखो सब लोग, बड़ा ऊ, एवरीवन विल राइट बड़े उसे ऊन, बड़े उसे ऊन। नाउ दक्षित विल टेल, दक्षित नेक्स्ट पिक्चर देखो जो मैं सर्कल कर रही हूँ, क्या कौन सा स्वर लिखोगे बेटा आप? अनार, वेरी गुड दक्षित, अ से अनार, गुड जॉब, राइट डाउन अ इन योर नोटबुक। अब सीरत बताएगी नेक्स्ट पिक्चर कौन सी है, सीरत बोलो ठीक है, जोर से बोलो, तो कौन सा स्वर लिखोगे बच्चे आप इसमें? बड़ी, वेरी गुड, बड़ी ई से ईक, वेरी गुड वेरी गुड। नेक्स्ट टर्न अब किसकी है, शौर्य ज्योति ठाकुर। शौर्य ज्योति ये क्या बना है? इमली, इमली, तो कौन सा स्वर लिखोगे शौर्य? ई, वेरी गुड, छोटी ई से इमली, गुड जॉब। नाउ नेक्स्ट टर्न इज फॉर दिविक। दिविक नेक्स्ट पिक्चर बताओ ये कौन सी है? ए से एड़ी, वेरी गुड, ए से एड़ी, वेरी गुड, राइट डाउन। अब मुझे बताएंगे आकर्ष, आकर्ष नेक्स्ट पिक्चर बताओ कौन सी है, बताओ बेटा
ये क्या है? ओखली। कौन से स्वर से आती है? कौन से स्वर से आती है ओखली बताओ? हाँ जोर से बोलो। ओ। हाँ ओ से ओखली। वेरी गुड आकर्ष। नेक्स्ट चैन इज प्रेम कुमार यादव। प्रेम नेक्स्ट पिक्चर कौन सी है बेटा बताओ, इधर देख के बताओ। ऐसे एनक। वेरी गुड वेरी गुड। थोड़ा स्लो जी। अध्ययन माजी लास्ट पिक्चर कौन सी है बेटा, कौन सा स्वर लिखेंगे? वेरी गुड आसे आम। वेरी गुड। ठीक है सो वन क्वेश्चन कैन कम लाइक दिस। आपको एक क्वेश्चन तो ऐसे आ सकता है जिसमें आपको पिक्चर बनी होगी और आपने स्वर लिखना है। ठीक है जैसे अभी हमने क्लास में करा है, यू विल गेट द पिक्चर एंड यू हैव टू राइट द स्वर। सो एवरी वन विल राइट। आई एम गिविंग वन मोर मिनट टू कम्प्लीट दिस। Picture will be given to you and you have to write down the first swar. ठीक है, चित्र के नाम के पहले अक्षर को लिखना है आपने। Clear? Now I will come to the second question. कि second question आपको कैसे आ सकता है हिंदी वाले स्वर में से। Start करू second question, ध्यान से देखेंगे। I will share these worksheets also with you. मैं आपके साथ ही worksheet भी share करूंगी and I will check your notebook in 5 minutes. ठीक है, मैं ये complete करवा लू, then I will be checking your copies. चलो अब ध्यान से देखना है एंड फर्स्ट टर्न इज फॉर किसकी टर्न है? यस बगमी सिंह। बगमी फर्स्ट आपने पिक्चर को पहचानना है, क्या है ये? आम मैम। क्या किससे आम? दोबारा बोलिए। आसाम। आ से आम। तो आप किसको सर्कल करोगे? आ को। थ्री स्वर आपको दिए जाएंगे और आपने उसमें से करेक्ट स्वर के ऊपर सर्कल करना है। क्लियर? नाउ आफ्टर बगमी नेक्स्ट टर्न इज फॉर वर्णिका श्रीवास्तव। वर्णिका लुक एट द सेकंड पिक्चर। विच पिक्चर इज दिस? देखो इसे ईख। इसे ईख। सो पापा को बताओ आप ई से ईख कहाँ पर है? यू हैव टू पुट योर फिंगर ऑन दैट एंड पापा विल चेक आर यू टेलिंग करेक्ट और नॉट। यस इज पॉइंटेड करेक्टली। ओके गुड। नाउ नेक्स्ट टर्न इज फॉर कविश। कविश यू विल टेल मी द नेक्स्ट पिक्चर बेटा। व्हाट इज दिस? कविश सुनो। अमर अ से अंगूर। अ से बेटा अनार है ये। दिस इज नॉट अंगूर। से अनार। अ कहाँ लिखा है? मामा को चेक बताओ। मामा को बताओ। मामा विल चेक। अ इंगेरक। वेयर इज अ? शो मी। अ इंगेरक। ही इज टेलिंग करेक्ट मैम। या या। ओके फाइन। दिस इज अ से अनार। वेरी गुड कविश। नाउ नेक्स्ट टर्न इज फॉर वेरी गुड कविश। नेक्स्ट टर्न इज फॉर दक्षित। दक्षित नेक्स्ट पिक्चर देखो क्या बनी है। अब ए बताओ कहाँ पर है? मम्मा को बताओ। मम्मा विल चेक। कहाँ है बेटा एक? यस मैम सही बता रहे। वेरी गुड। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन इज फॉर आद्विका। इज नाउ एबल टू आंसर मैम? आद्विका का मूड ठीक है आप? आद्विका की मम्मा। हाँ जी मैम। हाँ जी आद्विका बताइए बेटा ये कौन सी पिक्चर है? बताओ बच्चे बताओ मैम को बताओ। अंगूर। अब किस कौन से स्वर से होता है अंगूर? मम्मा को बताओ। फिंगर रखो इस पे। स्टार्ट होता है अंगूर इससे। ठीक बताया अंगूर तो है। हाँ जी वेरी गुड आद्विका। गुड जॉब बेटा। नाउ नेक्स्ट टर्न इज फॉर दिविक। दिविक विल टेल। दिविक नेक्स्ट पिक्चर बेटा कौन सी है? चेक करो जरा ये कौन सी फोटो है। ई को ई के ऊपर फिंगर रखो। मामा चेक करेंगे। करेक्ट मैम।
Okay, very good, Divik. Now next turn is for Bhuvi. Bhuvi, last picture, कौन सी बनी है बेटा? हाँ, अब ऊ के ऊपर हैंड रखो, मम्मा चेक करेंगे आप सही बता रहे हो कि नहीं. जी मैम, सही बता रहे. गुड जॉब भूवी, वेरी गुड. ठीक है, सेकंड क्वेश्चन कैन कम लाइक दिस, दैट यू हैव टू लुक एट द पिक्चर एंड यू हैव टू सर्कल द करेक्ट स्वर. ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन में हमने स्वर खुद लिखा था, सेकंड में हमने सर्कल करा है. राइट, वन मोर वर्कशीट. ध्यान से देखेंगे बेटा. चलो, लेट मी स्टार्ट. नेक्स्ट टर्न इज फॉर सीरत. सीरत, फर्स्ट स्वर को पढ़ो जोर से बेटा. बोलो से क्या होगा, किससे मैच करोगे? अनार से. वेरी गुड, अ से अनार मैंने मैच कर दिया. गुड जॉब. नाउ नेक्स्ट टर्न इज फॉर वर्णिका. वर्णिका, नेक्स्ट कौन सा स्वर है बेटा जी? व्हाट इज दिस? अ से आम. वेरी गुड, अ से आम. वेरी गुड गर्ल. बड़ा अ से आम, बड़ा आया है ना, सो उसको हम साउंड क्या बोलेंगे? आ. राइट, वेरी गुड. नाउ नेक्स्ट टर्न इज फॉर प्रेम कुमार यादव. प्रेम कुमार, अब नेक्स्ट वर्ड को पढ़ो जिसको मैं सर्कल कर रही हूँ, और कुछ और वर्ड है इसमें, पिक्चर है, उसको आपने मैच करना है, अनार को नहीं करना. देखो क्या है. तो नहीं आता है आ. आसे क्या होता है, ये क्या है बेटा? आसे आम नहीं होगा. से और क्या बना हुआ है अनार के अलावा? आप बता रहे ना मैम, आग बता रहा है, बताओ जोर से बोलो. लेकिन मैम आई एम आस्किंग छोटा वाला आ, छोटे वाले आ से बताओ बेबी. से अनार हो चुका है बच्चे, कुछ और भी है इस पिक्चर में, ध्यान से देखिए. सेकंड पिक्चर पे क्या बना हुआ है? से अदरक. ऐसे क्या होता है? अदरक भी होती है. ठीक है, जो मामा चाय में डालती है ना, और आपकी सब्जी में भी डालती है. ऐसे अदरक. क्लियर, अदरक. वेरी गुड. नाउ नेक्स्ट टर्न इज फॉर आकर्ष. आकर्ष, नेक्स्ट स्वर देखो कौन सा है. ये क्या है, कौन सा स्वर है ये बताओ, पढ़ो इसको. ओ. ओ नहीं है. अ से एक डंडा लगा है तो क्या पढ़ेंगे इसको, जल्दी बताओ. आ से एक आम हो गया, दूसरा क्या है यहाँ पे? एक आग है. आ से आम ना, इसको मैच करना है. अब बताओ मेरे को, आ से मैं मैच तो कर रहा है लेकिन बोल नहीं रहा. आग. आग बेटा, आग. बोलो मैम के साथ, आ से आग. आ से आग. मैच तो सही कर रहा था मैम. ओके, आ से आम भी होता है और आ से आग भी होता है. ठीक है, इसमें टू टू है मैचिंग वाले. वेरी गुड. नाउ नेक्स्ट टर्न इज फॉर शौर्य ज्योति ठाकुर. शौर्य ज्योति, नेक्स्ट स्वर बताओ बेटा, जोर से बताना है कौन सा है स्वर नेक्स्ट. उसे उल्लू. उसे उल्लू. वेरी गुड, उसे उल्लू. गुड जॉब. Now next turn मुझे कौन बताएगा? दिविक. Oh. Yes, दिविक next. ये कौन सा स्वर है? एक बनी की इमी. बड़ी से एक. बनी की एक. Very good, बड़ी से एक. Very good. Now next turn is for आरव. आरव last स्वर कौन सा बेटा, देखना. आरव is there? Yes, छोटी से इमली. वेरी गुड. ठीक है, आई होप दिस इज ऑल्सो क्लियर टू यू. वन मैचिंग, वन यू हैव टू सर्कल द स्वर एंड वन यू हैव टू राइट द स्वर. ठीक है, सबको समझ में आ गया हिंदी. आई एम गोइंग टू शेयर दिस वर्कशीट ऑल्सो विद यू. ठीक है मम्मा, मैं ये वर्कशीट भी आपके साथ शेयर करूंगी. यू कैन डू द प्रैक्टिस एट होम ऑल्सो. Right, so this is your homework. जो भी मैं क्लास में करवाऊंगी, that has to be revised at the home also. Clear, Bhuvi, Prem Kumar, Vagmi, ये same आपने घर पर भी करना है homework, right?
नाउ सिट स्ट्रेट, नथिंग शुड बी इन योर हैंड. मम्मा जो भी हैंड में नोटबुक है, पेंसिल है, प्लीज आप ले लीजिए. अब ध्यान से सुनेंगे. आई एम गोइंग टू टेक द जीके टॉपिक नाउ. ठीक है, वी हैव लर्नड अबाउट गेम्स. गेम्स किस किस को खेलना अच्छी लगता है? रेज योर हैंड, ओनली रेज योर हैंड. हु ऑल लव टू प्ले द गेम्स, बट नॉट ऑन द मोबाइल फोन. आई एम नॉट टॉकिंग ऑन द मोबाइल फोन, राइट? एंड नोबडी इज अलाउड टू टच द मोबाइल फोन. ये भी ध्यान रखना है. ठीक है, सो टुडे वी विल रिवाइज इंडोर गेम्स एंड आउटडोर गेम्स. इंडोर का मतलब क्या होता है? जो हम घर के अंदर प्ले करते हैं, राइट? इंडोर का मतलब क्या होता है? जो हम घर के अंदर प्ले करते हैं. आउटडोर का मतलब क्या होता है? सीरत बताएगी मुझे. सीरत, आउटडोर गेम्स कौन सी होती हैं? व्हाट इज द मीनिंग? आउटडोर गेम कौन सी होती है? बाहर खेलते हैं ना जो. वो कहाँ प्ले करते हैं? बोलो बाहर खेलते हैं. बोलो बाहर खेलते हैं. बाहर खेलते हैं, ठीक है. इनका मतलब अंदर, आउट का क्या मतलब होता है? बाहर. सो वेरी सिंपल, इंडोर गेम्स एंड आउटडोर गेम्स. ठीक है, नाउ आई विल टेल यू व्हाट काइंड ऑफ क्वेश्चन कैन बी फॉर्म्ड विद इंडोर एंड आउटडोर गेम्स. बेटा प्लीज ध्यान से सुनना है, ठीक है? दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक. इंडोर गेम सबको पता है कौन कौन सी गेम होती है? लूडो है ना, लूडो तो सबको खेलनी आती है. लूडो, चेस, या आप थोड़े से बिग हो जाओगे ना, देन यू विल एबल टू प्ले. चेस होती है, कैरम बोर्ड है ना. कैरम बोर्ड खेलने में तो कितना मजा आता है ना. बोलिंग, जिसमें सारी बॉल्स इकट्ठी कर देते हैं, खड़ी कर देते हैं, एंड यू हैव टू थ्रो अ बॉल, एंड आपको सारी की सारी गिरानी होती है, राइट? वीडियो गेम्स, बट नोबडी इज अलाउड टू टच वीडियो गेम. ठीक है, जिसके पास है दे आर नॉट अलाउड टू टच वीडियो गेम्स राइट नाउ. ओके, ब्लॉक्स, वुडन ब्लॉक्स भी होते हैं, प्लास्टिक ब्लॉक्स भी होते हैं हमारे पास, एंड वी लव टू प्ले विद ब्लॉक्स, है ना? सबको अच्छे लगते हैं ना ब्लॉक्स. हुला हूप, उसमें क्या होता है, आप एक सर्कल वाला कोई ऑब्जेक्ट होता है, उसको आप वेस्ट पे रखते हो एंड आपने उसको घुमाना होता है, दैट इज हुला हूप. पूल, ये भी आप थोड़े से बिग हो जाओगे, देन यू एबल टू सी हाउ टू प्ले पूल, राइट? जिग्सॉ पजल, ये भी एक पजल वाली गेम होती है, ये भी आई एम श्योर कि सबके पास होगी ये, राइट? टिक टैक टो, जीरो एंड काटा, मम्मा से पूछना मम्मा कैसे खेलती थी इस गेम को. अब आजकल तो आपके ब्लॉक्स आ गए ना टिक टैक टो खेलने के लिए, बट एट द टाइम ऑफ मम्मा एंड एट द टाइम ऑफ मैम हमारे पास नहीं होते थे. वी यूज टू प्ले इन द नोटबुक, हम नोटबुक में बनाते थे ऐसे जीरो एंड काटा, राइट? सो दीज ऑल आर इंडोर गेम्स जो हम घर पे प्ले करते हैं. ठीक है, हम देखेंगे क्वेश्चन कैसा आ सकता है इंडोर एंड आउटडोर का. बेटा प्लीज ध्यान से सुनिए, इंडोर और आउटडोर का क्वेश्चन कैसे आ सकता है. देखो आकाश बताएगा मुझे पहला क्वेश्चन. लेट मी शेयर माय स्क्रीन अगेन. आकाश लुक एट द बोर्ड, लुक एट द स्क्रीन. यहाँ पर क्रिकेट की फोटो बनी हुई है ना, क्रिकेट की पिक्चर है. एंड क्वेश्चन इज इट अ इंडोर गेम? आपने यस या नो करना है. ये इंडोर गेम है आकाश? क्रिकेट बैट बॉल घर के अंदर खेलते हैं या बाहर खेलते हैं, बताओ इंडोर है या आउटडोर है? हाँ. So question तो है कि ये इंडोर गेम है, तो आप क्या बोलोगे? नो no, है ना, ये तो आउटडोर गेम है, राइट? वेरी गुड, बाहर खेलते हैं, वेरी गुड. यस, नाउ नेक्स्ट टर्न इज फॉर आरव. आरव नेक्स्ट देखना कौन सी फोटो बनी हुई है, विच गेम इज दिस, डू यू नो दैट? फोटो बनो फुटबॉल. Football. So football is an outdoor game. Yes or no? You have to give me the answer in yes or no. It is outdoor game. No. No. Kyu? Football outdoor or indoor? घर में खेलती है बाहर खेलती है? मैम घर में खेलते हैं. Actually मैम lockdown में आरव कहीं नहीं जाता. वो घर में रहते, उसको पता ही नहीं चलता बाहर भी कुछ खेलना होता है. बेटा अभी lockdown खत्म हो जाएगा, then you can play outside. ठीक है, अगर बच्चे घर पे खेलेंगे ना फुटबॉल तो सब चीजें टूट जाएंगी, मम्मा की क्रॉकरी टूट जाएगी, अलमीरा टूट जाएगी, है ना, फिर बहुत डांट पड़ेगी हमें. सो फुटबॉल इज अ आउटडोर गेम. यस, वेरी गुड. चलो तभी मैं आपको बता रही हूँ, क्योंकि अभी आप बाहर नहीं जा पा रहे हो ना, सो आई एम टेलिंग यू कौन कौन सी गेम्स प्ले करते हैं बाहर. जब आपका कोरोना खत्म हो गया, देन यू कैन गो आउटसाइड एंड प्ले. ओके, नाउ भूवी, नेक्स्ट टर्न इज लूडो.
लूडो इज अ इंडोर गेम, यस और नो? गिव मी आंसर इन यस और नो. भूवी इंडोर. बेटा भूवी इंडोर गेम है लूडो? इंडोर. हाँ तो यस या नो में से बताओ ना बेटा, हाँ या ना, यस और नो? यस. यस ठीक है, एवरीवन विल गिव मी आंसर इन यस और नो. ओके नाउ नेक्स्ट टर्न इज फॉर वर्णिका श्रीवास्तव. वर्णिका टेबल टेनिस, टेबल टेनिस इज इंडोर और आउटडोर? इंडोर. नो बच्चे, इट इज प्लेड आउटसाइड. घर के अंदर इतना बड़ा टेबल टेनिस का बोर्ड कैसे रखेंगे हम? आपने कभी देखा है किसी को टेबल टेनिस खेलते हुए? हैव यू सीन एनीवन? या किसको देखा है? मैम बी इन आवर अपार्टमेंट वी हैव इनसाइड, सो मैम माइट बी. ओके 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 ठीक है. बट बेबी जो प्रोफेशनल्स खेलते हैं ना, जो हम टीवी में देखते हैं, वो बाहर खेल रहे हैं, राइट? सो इट इज अ आउटडोर गेम बेसिकली, ठीक है, क्योंकि इसका बोर्ड बहुत बड़ा होता है. ओके ओके. नाउ चेस, वी विल टॉक अबाउट चेस. चेस इज इंडोर और आउटडोर? हु विल टेल? सौर्य ज्योति ठाकुर. सौर्य ज्योति, चेस इज इंडोर गेम और आउटडोर गेम? आउटडोर. बोलो चेस. चेस कहाँ खेलते हैं? नो बच्चे, चेस इज इंडोर गेम. चेस कौन सी गेम होती है? इंडोर गेम होती है, राइट? ठीक है, सो आई एम गोइंग टू शेयर दिस वर्कशीट विद यू. और आपने आज घर पे सोचना है कि कौन कौन सी गेम इंडोर खेली जाती है, कौन कौन सी गेम आउटडोर खेली जाती है. एंड वी विल अगेन डिस्कस दिस टुमारो. कल मैं दोबारा से इस टॉपिक को एक बार और डिस्कस करूंगी 5 मिनट्स के लिए, ठीक है? नाउ प्लीज स्टैंड अप फॉर योर गुड बाय डांस. It's time to go home. It's time to go home. It's time to say goodbye.